रोटी बनाते समय भूल कर भी ना करें ये 4 गलतियां, वरना हो जाएंगे बर्बाद। जी हाँ दोस्तों, क्या है वो गलतियां, चलो आपको बताते हैं। इससे पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। नंबर 1, घर की रसोई में रोटी गिनकर नहीं बनानी चाहिए, इससे घर में दरिद्रता आने लगती है। नंबर 2, घर में 3-4 रोटियां ज्यादा ही बनानी चाहिए, इससे मां अन्नपूर्णा प्रसन्न रहती है और आर्थिक स्थिति भी सही रहती है। नंबर 3, घर में कभी भी बासी आटे की रोटियां नहीं बनानी चाहिए। बासी आटे का संबंध राहु से होता है, ऐसे आटे की रोटी बनाने से पारिवारिक क्लेश बढ़ता है। नंबर 4, कभी भी घर में लड़ाई झगड़ा करते हुए रोटी ना बनाएं। अशांत मन से बनाया हुआ खाना जहर का काम करता है, जिससे घर में क्लेश और नकारात्मकता बढ़ती है। जय माता।